क्या हाल है दोस्तों। ये देखिए पॉलीफिक्स केमिकल है जो ग्लो आता है पत्थर चिपकाने का। ये इतना पावरफुल है, अगर पत्थर एक बार इससे चिपका दिया जाए तो वो परमानेंट के लिए चिपक जाता है। इसकी कुछ ही बूंदें बहुत काम की होती है। अभी देखिए हम आपको चिपका के भी दिखाएंगे। इसकी थोड़ी सी बूंदें इस पर लगाएंगे पत्थर के ऊपर, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं लगाना, बस हल्का हल्का सा इसके ऊपर लगा के और सीधा पत्थर के ऊपर चिपका देना है। अभी आपको इस पर पत्थर मार के भी दिखाएंगे। अभी देखो बिल्कुल कंप्लीट चिपक गया है एकदम। अभी देखो पत्थर भी मारेंगे ना तो ये टूटेगा भी नहीं, एकदम मजबूत हो जाएगा। कहीं और से टूटेगा, यहाँ से नहीं। कमेंट करके बताओ अगर आपको चाहिए तो